भाई इतने टेस्ट मैच में रन न बने हैं। वो खेलने से पहले जो हार गए। अब कौन जिताएगा हमें ये मैच? हम जिताती तुमको ये मैच। लैपटॉप खोलने दी हम जाती। देखिए शेख साहब जा रहे हैं खेलने। और ये देखिए शेख साहब का अंदाज। क्रिकेट के दलाल भाई, ये भैया किधर होती है हमारा? पता नहीं शेख साहब